हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल रेसिपीज एट रैंडम। अगर आपके बच्चे बॉइल्ड एग खाने में नखरे करते हैं तो बनाइए ये स्पेशल अंडा आलू पराठा। इसे वो फटाफट चट कर जाएंगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया है 1 कप गेहूं का आटा। ये वही आटा है जो आप नॉर्मल रोटी बनाने के लिए यूज करते हैं। डाल दिया है थोड़ा सा सॉल्ट, 1 छोटा चम्मच ऑयल। अब ऑयल के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक स्मूथ डो रेडी करेंगे। जैसा आप रोटी बनाने के लिए डो बनाते हैं उससे थोड़ा सा इसे गीला रखेंगे, क्योंकि हमें इसे स्टफ पराठे के लिए यूज करना है। जब भी आप स्टफ पराठे या कचौड़ी के लिए डो लगाएं तो उसे नॉर्मल से थोड़ा सा ज्यादा गीला रखें। और बस ऊपर से हल्का सा ऑयल लगा दीजिए। इसे कवर करके छोड़ देंगे 15 मिनट के लिए। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने ले लिया है 4 बॉइल्ड आलू, 2 बॉइल्ड अंडे, छिलके निकाल लिए हैं मैंने इसके, 1 प्याज इसे फाइन चॉप कर लिया है, हरा धनिया इसे मैंने चॉप करके ले लिया है, 2 हरी मिर्च इसे भी फाइन चॉप कर लिया है, ½ इंच अदरक जिसे ग्रेट करके लिया है, चाट मसाला 1 छोटा चम्मच और सॉल्ट। अब ले लेंगे एक मिक्सिंग बोल, ले लीजिए एक ग्रेटर और ग्रेट कर दीजिए सभी बॉइल्ड आलू। मैं इसमें आपको बताऊंगी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप, जिससे आपके आलू के पराठे कभी फटेंगे नहीं। और इस तरह से मैंने ग्रेट कर दिए हैं सभी आलू। और अब ये ग्रेट कर रही हूं मैं बॉइल्ड एग। एग को भी आलू के साथ ही ग्रेट कर दीजिए। और मैंने दोनों अंडे ग्रेट कर दिए हैं। अब मैं इसमें मिक्स कर दूंगी ये प्याज, अदरक और हरी मिर्च, चाट मसाला, हरा धनिया। इसमें हरा धनिया का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैंने अराउंड 1/4 कप हरा धनिया लिया हुआ है। अब इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और सारी चीजें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब इसमें ऐड कर दीजिए सॉल्ट। ये पराठे इतने टेस्टी बनते हैं कि कभी भी आप ब्रेकफास्ट में, लंच में या डिनर में कभी भी बना सकते हैं। और बच्चों के टिफिन के लिए भी इसे बना सकते हैं आप। और ये देखिए हमारा मिक्सचर बनकर बिल्कुल रेडी है। अब में आ रही है वो इम्पोर्टेंट टिप। कभी भी आपका मिक्सचर गीला हो जाए, कभी कभी आलू इस तरीके का आता है कि आप ग्रेट करते हो और वो गीला सा लगने लगता है, मिक्सचर की कंसिस्टेंसी गीली हो, तो हमेशा आप उसमें गेहूं का आटा ऐड कर दीजिए। मैंने ऐड कर दिया है 1.5 बड़े चम्मच गेहूं का आटा। इससे मिक्सचर की कंसिस्टेंसी ठीक हो गई है और इससे पराठा बिल्कुल भी फटेगा नहीं। अगर मिक्सचर गीला रहेगा तो बेलते वक्त वो आलू के पराठे से बाहर आ जाएगा। और ये देखिए आटा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो बस अब ले लेंगे एक पोर्शन, इसे रख देंगे साइड में और इसके छोटे छोटे से पेड़े बना लेंगे हम। और इस तरह से पेड़े बनाकर रेडी कर लीजिए। अब ले लीजिए स्टफिंग और एक तरफ थोड़ा सा सूखा आटा और थोड़ा सा सूखा आटा डाल करके इस तरह से हाथ में लेकर के इसकी एजेस को पतला कर लीजिए ऐसे घुमाते हुए। और अब सेंटर में ये स्टफिंग रखेंगे। ये देखिए मैंने अच्छा खासा अमाउंट लिया हुआ है, इसी से तो इसका टेस्ट आएगा। तो अच्छे से इसे फिल कर दीजिए और इसे कवर कर दीजिए। और बस अब इसे हम बेल लेंगे। अगर हमारी स्टफिंग की कंसिस्टेंसी गीली होगी तो वो पराठे से साइड से बाहर आ जाएगी। अगर वो ठीक होगी तभी वो पराठे के अंदर ऐसे रहेगी। तो कभी भी स्टफिंग आपकी गीली हो जाए तो हमेशा आप उसमें थोड़ा सा सूखा आटा ऐड कर दीजिए। और ये देखिए पराठा बनकर बिल्कुल रेडी है। तो चलिए, तवा भी गर्म हो चुका है हमारा। अब जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाए इसे टर्न कर दीजिए और बस लगा दीजिए ऑयल या फिर घी।
जिसमें भी आप इसे सेकना चाहते हो दोनों तरफ से घी लगा करके इसे बढ़िया कलर आने तक कुक कर लीजिए। इसके साथ बनाइए धनिया पुदीने की हरी चटनी, उसके साथ ये बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर बच्चे चटनी नहीं खाते हैं तो आप उसे सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और हमारा टेस्टी अंडा आलू पराठा बनकर बिल्कुल रेडी है। देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। तो बस निकाल लेंगे इसे प्लेट में। और ये देखिए हमारे पराठे बनकर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो अगर मेरी रेसिपी आपको यूजफुल लगती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी बहुत सारी टेस्टी रेसिपीज देखने के लिए। साथ में बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।